हेलो, नमस्कार साथियों। आप सभी का हमारे YouTube चैनल सीजी रोजगार समाचार में स्वागत है। आप सभी का कमेंट आ रहा था कार्यालय जिला सत्र एवं न्यायाधीश में होने वाली विभिन्न भर्तियों जैसे स्टेनोटाइपिस्ट, स्टेनोग्राफर, सहायक ग्रेड 3 में के लिए होने वाली कौशल परीक्षा में, जिसका कौशल परीक्षा उबंटू लाइनेक्स में किया जाना है, उसके लिए लाइब्रेरी ऑफिस में कौशल परीक्षा ली जाएगी। तो इसी में से मनीष गजन जी का कमेंट है, सर उबंटू में फंड क्या होता है। इन्हीं सब क्वेश्चनों का हम जवाब देते हुए आपको बताएंगे कि लाइब्रेरी ऑफिस में काम कैसे करते हैं, इसे डाउनलोड कैसे करें। चलिए इसे डाउनलोड करते हैं लाइब्रेरी ऑफिस को। सबसे पहले आप गूगल क्रोम ओपन कीजिए, वहां गूगल पे लाइब्रेरी ऑफिस सर्च कीजिए। वहां जो पहला लिंक दिया जाएगा www.libraryoffice.org, ये उनका ऑफिशियल लिंक है, यहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं। यहां जाने के बाद डाउनलोड सेक्शन पे डाउनलोड लाइब्रेरी ऑफिस को सिलेक्ट करेंगे। देन आपको जो वर्जन चाहिए, यहाँ पे बहुत सारी वर्जन है, उनके अनुसार आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए डाउनलोड करते हैं। यह 325 MB का है। इसको डाउनलोड होने में थोड़ा टाइम लगता है, मैं पहले से ही डाउनलोड करके रखा हूं। तो चलिए फिर उसको देखते हैं ओपन करके। ये रहा आपका लाइब्रेरी ऑफिस 7.2 वर्जन। इसको ओपन करके देखते हैं। ये रहा लाइब्रेरी ऑफिस का ओपन पेज। इसमें राइटर, डॉक्यूमेंट, कैल्क, स्प्रेडशीट, इम्प्रेस, प्रेजेंटेशन, ड्राइंग, मैथ्स, फार्मूला बेस, डेटाबेस, जैसे हमको MS ऑफिस में अलग अलग काम करने के लिए MS वर्ड, MS एक्सेल शीट और प्रेजेंटेशन के लिए पावर पॉइंट दिया जाता था, उसी तरह लाइब्रेरी ऑफिस में सभी को एक साथ दिया गया है। जैसे राइटर डॉक्यूमेंट मतलब MS वर्ड, कैल्क स्प्रेडशीट मतलब MS एक्सेल शीट, इम्प्रेस प्रेजेंटेशन मतलब पावर पॉइंट। ठीक है, चलिए हम देखते हैं राइटर डॉक्यूमेंट में कैसे काम करते हैं। पहले इसमें देख लेते हैं पहले मेन्यू, जिसमें से फाइल में दिया गया है न्यू, ओपन, ओपन रिमोट, रिसेंट डॉक्यूमेंट, क्लोज, विजार्ड, टेम्पलेट, सेव। सेव के लिए कंट्रोल S, जैसा MS वर्ड में होता है कंट्रोल+S सेव करने के लिए, सेव एस के लिए कंट्रोल+Shift+S, सेव रिमोट, सेव कॉपी, एक्सपोर्ट, एक्सपोर्ट अस, सेंड इत्यादि। इसमें फंड्स देख लेते हैं, जैसे कि गजेंद्र जी का सवाल था कि कौन कौन से फंड्स होते हैं। चलिए इसमें जैसे कि MS वर्ड में एरियल होता है, उसी तरह आपका टाइम्स रोमन, इसमें भी वैसे ही है। अगर हमको हिंदी में अगर टाइप करनी है कृतिदेव में, तो कृतिदेव भी यहाँ पे है। तो चलिए टाइप करके आपको हम दिखा देते हैं कैसे टाइप होता है। जैसे कि मैंने टाइप करके दिखाया, जैसे हम MS वर्ड में टाइप करते हैं सेम उसी तरह है। इसके फंड को बढ़ाया जा सकता है, घटाया जा सकता है, उसके लिए यहाँ पे दिया गया है फंड साइज का ऑप्शन। जैसे कि हम इसको 15 करके देखते हैं, ये इनका साइज बढ़ गया, फंड साइज। इसको और बड़ा कर सकते हैं। इसे बोल्ड करने के लिए चलो इसको बोल्ड करके देखते हैं, ये बोल्ड हो गया।
इसको इटैलिक करने के लिए ये दिया गया है। इटैलिक करने के लिए इसका शॉर्टकट की है Ctrl+E, बोल्ड करने के लिए Ctrl+V जैसे एमएस वर्ड में होता है, और इसको अंडरलाइन करने के लिए Ctrl+U। ठीक है दोस्तों, चलिए इसको सेव करके देखते हैं। सेव करने के लिए है शॉर्टकट की Ctrl+S। इसमें इनका एक्सटेंशन कोड रहता है .odt। चलिए इसको सेव करते हैं। ये हो गया आपका सेव। चलिए इसको क्लोज करते हैं। हम हमारे द्वारा सेव किया गया फाइल को ओपन करके देखते हैं। ये रहा आपका जो हमने लाइब्रेरी ऑफिस में डॉक्यूमेंट क्रिएट किया था। चलिए इसको ओपन करके देखते हैं। ये तो आपको समझ आ गया है दोस्तों कि जैसे हम एमएस ऑफिस में काम करते हैं उसी तरह लाइब्रेरी ऑफिस में ही काम किया जा सकता है। बस अंतर यही है कि लाइब्रेरी ऑफिस में एमएस एक्सेल, पावर पॉइंट और एमएस वर्ड तीनों एक ही साथ दिया गया है। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद दोस्तों।